अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सब भाई। पाक एयरगन के प्लेटफॉर्म से तो फिर से हाजिर हैं। ये अपडेट है, ठीक है। ये अब्दुल वहाब भाई हमारे कराची से, उनका पार्सल है ये, ठीक है। तो ये पाकिस्तानी का उन्होंने भेज रहे हैं और साथ एक SR1000 पड़ी है अभी हमारे इस्लामाबाद से एक भाई आ रहे हैं, उन्हें देनी है, ठीक है। और ये पार्सल है उनका, ठीक है। तो आपको भी कोई चीज़ चाहिए हो, कागज़ वगैरह चाहिए तो पूरे पाकिस्तान में डिलीवरी है। विदिन 5 डेज़ हम डिलीवरी करते हैं, ठीक है। और आपको कहीं भी पाकिस्तान में भेज सकते हैं, ठीक है। तो पूरा तमाम चीज़ भेज जाएगी आपको। एक उनकी पैलेट सी डब्बी है और एक एयर गन है, ठीक है। तो आप भी मंगवा सकते हैं।